ਪਾਜੀ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਕੋਈ ਵਧੀਆ ਜਿਹਾ ਝੁਮਕੇ ਦਿਖਾ ਦਿਓ। ਹਾਂਜੀ ਦਿਖਾਉਣੇ। ਆ ਦੇਖੋ ਜੀ ਪੂਰਾ ਸੈੱਟ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਤਾਂ ਸੈੱਟ ਨਾਲ ਨੇ ਜੀ ਦੇਖਿਓ। ਇਹ ਵੀ ਸੋਹਣੇ ਆ। ਇਹ ਸੈੱਟ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਨਾ ਮੋਰਨੀ ਵਾਲਾ ਦੇਖਿਓ। ਹਾਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਇਹ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਭਾਜੀ। ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਹੋਰ ਦਿਖਾਇਓ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਭਾਜੀ। ਆਹ ਦਿਖਾ ਦਿਓ, ਇਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਵਾਲੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਲੇਟੈਸਟ ਹੈ ਜੀ ਜਮਾ। ਹਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਾਲਾ ਰਿਵਾਜ਼ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਨਾ ਜੀ। ਬਸ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਆਹੀ ਪਸੰਦ ਆ ਗਏ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਹੀ ਲਊਂਗੀ ਗੁੱਲੀ ਦੇ ਮੰਗਣੇ 'ਤੇ ਆਹੀ ਪਾਊਂਗੀ ਮੈਂ ਭਾਜੀ। ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਵੇਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਓ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਇਹ। ਡੇਢ ਤੋਲਾ ਵੇਟ ਹੈ ਜੀ ਇਹਦਾ, 90,000 ਦਾ ਐਸਟੀਮੇਟ ਹੈ ਇਹਦਾ। 90,000? ਹਾਂਜੀ। ਜਸਵਿੰਦਰ ਐਂ ਕਰ, ਐਤਕੀ ਤੂੰ ਕੋਈ ਛੋਟੀਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਵਾਲੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਸਾਰ ਲਾ, ਜਾਂ ਟੋਪਸ ਲੈ ਲਾ, ਕਾਂਟੇ ਤੈਨੂੰ ਗੁੱਲੀ ਦੇ ਵਿਆਹ 'ਤੇ ਦਵਾ ਦੂੰ। ਨਹੀਂ ਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਾਂਟੇ ਹੀ ਲੈਣੇ ਨੇ, ਲੈ ਕੇ ਦੇ ਦਿਓ ਨਾ ਮੈਨੂੰ। ਮਿੱਤੇ ਨੇ ਵੀ ਤਾਂ ਦਲਜੀਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤੇ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਦੇ ਸਕਦੇ? ਉਹ ਲੈਣ ਨੂੰ ਤਾਂ ਯਾਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਅਜੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੱਥ ਟਾਈਟ ਆ। ਆਹ ਹਾੜੀ 'ਤੇ ਲੈ ਦੂੰ ਤੈਨੂੰ, ਚਾਹੇ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਹੀ ਲੈ ਲਈ। ਬਸ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਜੀ, ਲੱਗ ਗਿਆ ਪਤਾ ਤੁਹਾਡਾ। ਹਾੜੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਸੋਹਣੀ ਨੂੰ ਲੈ ਦੂੰਗਾ, ਸੋਹਣੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਹਾੜੀ ਨੂੰ ਲੈ ਦੂੰਗਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਹੱਥ ਟੈਟ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਸਦਾ। ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਮੈਂ ਤਾਂ ਲੈਂਦੀ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਸੱਚ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਭੋਰਾ ਮੋਹ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਉਹ ਜਸਵਿੰਦਰ ਲੱਗਦਾ ਗੁੱਸੇ ਹੋ ਗਈ, ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ। ਉਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣ ਯਾਰ, ਕਿਉਂ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਾਈ ਜਾਂਦੀ ਮੇਰੀ? ਨਾ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਿਤਾ, ਜੇ ਆਪਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਇੰਨੀ ਫਿਕਰ ਆ ਨਾ ਤਾਂ ਦਵਾ ਦੇ ਕਾਂਟੇ ਮੈਨੂੰ। 90,000 ਦੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਆ, ਛੋਟੀ ਵੀ ਤਾਂ ਪਾਈ ਫਿਰਦੀ ਆ। ਓਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਸਰਦਾ ਯਾਰ, ਆਪਣਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸਰਦਾ। ਓਏ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਟਾਈਮ ਕੱਢਣਾ, ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਦੇਖ, ਐਂ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਛਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਸਰਦਾ, ਆਪਣਾ ਕਿਹੜਾ ਸਰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਵੀ ਤਾਂ ਬਰਾਬਰ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਆ। ਉਹ ਤਾਂ ਐਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਚੀਜ਼ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤਰਸਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਕਰਜ਼ਾ ਚੱਕ ਕੇ ਐਸ਼ ਕਰੀ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਪੈਸੇ ਫੜੀ ਜਾਂਦੇ ਆੜਤੀ ਤੋਂ, ਜਦੋਂ ਮੋੜਨੇ ਪੈਣਗੇ ਫਿਰ ਪਤਾ ਲੱਗੂ। ਜਦੋਂ ਕਿੱਲਾ 2 ਕਿੱਲੇ ਵੇਚਣਗੇ ਨਾ ਫਿਰ ਦੱਸੀ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ। ਉਹ ਚੱਲ ਐਂ ਕਰ, ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਛੋਟੀਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਵਾਲੀਆਂ ਦਵਾ ਦਿੰਦਾ, ਆਹ 30-35,000 ਦੀਆਂ ਬਣ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਕਾਂਟੇ ਫੇਰ ਲੈ ਲਈ। ਚੱਲ ਚੰਗਾ, ਚੱਲ ਫਾ ਫਿਰ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀਆਂ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀਆਂ ਵਾਲੀਆਂ। ਚੱਲ ਐਂ ਕਰ, ਪਹਿਲਾਂ ਛੋਟਾ ਮੋਟਾ ਸਮਾਨ ਲੈ ਲਈਏ, ਫਿਰ ਤੂੰ ਕਾਂਟੇ ਲੈ ਲਈ। ਆਹ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ। ਹੁਣ ਖੜਾ ਕੀ ਦੇਖੀ ਜਾਣਾ? ਚੱਲ ਆ ਜਾ। ਚੱਲ ਜਸਵਿੰਦਰ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਲੀਆਂ ਹੀ ਲੈ ਲਾ ਯਾਰ। ਚੱਲ ਪਾ। ਆ ਗਏ ਭਾਈ ਸ਼ਹਿਰੋਂ? ਹਾਂ ਬਾਪੂ ਜਾ ਆਏ ਸ਼ਹਿਰ। ਭਾਈ ਮੇਰਾ ਕੁੜਤਾ ਚਾਦਰਾ ਲਿਆਇਓ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਬਾਪੂ ਤੂੰ ਕਿਹੜਾ ਕੁੜਤਾ ਚਾਦਰਾ ਪਾ ਕੇ ਮੇਲੇ 'ਤੇ ਜਾਣਾ, ਘਰੇ ਤਾਂ ਰਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕੁੜਤਾ ਚਾਦਰਾ, ਹੋਰ ਦੱਸ ਕੀ ਕਰੇਗਾ। ਬਾਪੂ ਜੀ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਆਪਦੇ ਖਰਚੇ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਹੁੰਦੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਦੀਏ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਪੈਸੇ। ਉਹ ਭਾਈ ਮੈਂ ਕਰਮ ਸੁਣਦੇ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਆ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਧੋਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਦੇ। ਛੋਟੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਜਵਾਬ ਦੇਗੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਬੜੀ ਧੋਊਗੀ, ਨਾ ਉਹ ਧੋਂਦੀ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਧੋਨੇ ਹੋ, ਮੁਸਕ ਮਾਰ ਰਹੀ ਆ ਨਾ ਚੋਂ। ਉਹ ਚੱਲ ਧੋ ਦੂਗੀ ਬਾਪੂ, ਜਿੱਦੇ ਮਸ਼ੀਨ ਲਾਊ ਉਦੇ ਧੋ ਦੂਗੀ, ਐਵੇਂ ਨਾ ਤੂੰ ਕਾਲਾ ਪਿਆ ਕਰ। ਉਹ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਬਿੱਲੀ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਕਿੰਨੇ ਕੰਮ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਇਕੱਲੀ ਨੂੰ, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਲੱਗੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਵਿਚਾਰੀ। ਚਲੋ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡੀ, ਤੁਸੀਂ ਐਂ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ 2 ਰੋਟੀ ਲਾ ਦਿਓ, ਤੜਕੇ ਤੋਂ ਅੱਥ ਨਾ ਹੋ ਗਈ, ਭੁੱਖਾ ਬੈਠਾ। ਆਪ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਹਿਰ ਜਾ ਕੇ ਖਾ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਭੁੱਖਣਾ ਪਾਉਣਾ ਬੈਠਾ। ਆਹੋ ਖਾਣ ਪੀਣ ਨੂੰ ਬੜਾ ਬਾਪੂ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਨੀਰ ਦੇ ਪਕੌੜੇ ਖਵਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਸ਼ਹਿਰੋਂ, ਸੁੱਕੀ ਚਾਹ ਪਿਲਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ 1 ਕੱਪ। ਐਸ਼ ਤਾਂ ਮਿੱਤਾ ਕਰਾਉਂਦਾ ਆਪਦੀ ਵੋਟੀ ਨੂੰ, ਨਾਲੇ ਉਹਦੇ ਨਖਰੇ ਝੱਲਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਦਿਖਦਾ ਮੇਰੇ ਲਈ। ਲੈ ਦੱਸ ਉਹ ਸਮੋਸੇ ਨਹੀਂ ਖਵਾਏ ਤੈਨੂੰ, ਤੈਨੂੰ ਜੂਸ ਵੀ ਪਿਲਾਇਆ, 2 ਪਲੇਟਾਂ ਤੋਂ ਦਹੀਂ ਭੱਲੇ ਦੀਆਂ ਖਾ ਗਈ,
हजे तू कहिंदी मेरी केयर नहीं करदा। चल बना रोटी मेरे वास्ते, नाले बापू खा लूगा, मैं डंगरां नूं पट्ठे पुट्ठे पा दां। बापू जी आ नत्तियां किन्ने क तोले दियां ने? बहुत टाइम हो गया बापू ने बना के दी दी, मैं तां पता नहीं पई किन्ने दियां ने। तुसीं इधर आयो माड़ा जा, गल करनी आ थोड़े नाल इक। ओए हुण की हो गया? आयो चल की गल करनी, आ जा। हाँ दस की गल। मैं तो ऐ कहती सी जिहड़ियां बापू ने नत्तियां नहीं पा रखियां इन्हां नूं वेच के कांटे ना ले लईए आपां, नाले बापू ने इस उमरे सोना पा के की करना, ना इहदे किसे काम आउणा, अपना काम बण जू। गल तां तेरी ठीक है जसविंदरे, पर बापू आपां नूं नत्तियां दे दूगा? दूगा क्यों नहीं, आपां रोटी खवाउणे आ इहनूं, कपड़ा लीड़ा भी लिया के दिंदे आ इहनूं, ना अपना इन्ना भी नहीं हक बणदा। जे नहीं दूगा फिर दूजी तरह ले लूं आपी। तू बापू वास्ते रोटी बना, मैं पट्ठे पाया वा, फिर गल करदे। चलो ठीक है जी। ये तो कमले ने जमी उई शर्म जी मनी जांदे ने, ले बापू केड़ा अपन नूं जवाब दिंदा, साडा अपना बापू है। दलजीत भैन देखता कौन आया? हाय नी मैं मर जां, नी मेरे तेरसां दा राजा आया। शुक्र वीरे तू आ गया, होर वीरे किवें आ है, अज किवें घर भुल्या आ भैन दा? ओ ना ना भैणे, राह नहीं भुल्या, मेरा तां तैनू मिलण नूं जी करदा सी, उदों तुसीं पिंड गए सी ना, मैं घरे नहीं सी। अच्छा, बीबी कहिंदी जा के मिलिया। चला तां तू बाली वधिया करिया वीरे, मेनू तो ना इन्ना चा चढ़िया पिया, मैं तो समझ ही नहीं आती मैं की करा की ना करा। ले तेरा जीजा भी आ गया। ओ की हाल है साला साहब, तकड़ा है? हाँ हाँ जीजा तकड़ा है, तू आप दी सुना, तू तकड़ा है? तकड़ी समझ साला साहब, जड़ा सोडा भेजा तूफान सामी फिरदा। वीरे तू बैठ है, तू ना जी इधर नू आ मड़ा जा, एक मिनट गल करनी आ। ओ की हो गया? ना मेरी गल सुन, की साला साला लाइया है, चज नाल नहीं बुला सकते मेरे भरा नू, कोई भाई वीर कह ला जा उहदा नाम लै ला। ओ यार हुण साले नू साला ही कहूंगा ना, और उहनू प्रौणा कहां, मैं तां उहनू इन्नी इज्जत नाल बोल रहा, साला साहब कह रहा उहनू, तू तू फिर भी यार इदा करी जानी आ। तेरे नाल था ना मैं बाद च गल करूं, तू पहला ऐ कर जा बाणिया दे बग जा, मेरे भरा वास्ते ना वधिया नमकीन नाल बिस्किट लेके आ। हुणे लिआउणा मेरे बुग्गे, तू बस नाराज ना होया कर, तू मैनू ऐ दस बिस्कुट कड़े लेके आवां, क्रीम वाले जा बटर वाले जा काजू बदाम वाले? काजू बदाम वाले लिया मेरे भरा ने खाने, उ थोड़ी नाले गल सुन, बंदे आले लेके आई कित कुत्ते आले चक लिया, पिछले बारी जदों बेबे आए सी ना उदो कुत्ते आले चक ले आए सी, ओनू तीन दिन खंगे नहीं हटी, तेरा मैनू कोई यकीन नहीं हैगा। ओ यार बंदे आले लेके आऊंगा, कुत्ते आले क्यों लेके आऊंगा, सब जानदी आ मैं। चल तू चाह बना ला, मैं हुणे आया। जा बग जा, इधर तो कोई यकीन नहीं पाई, जिन्हू ना याद करावा ना इधर तो ही नहीं पता कुत्ते बिस्कुट चक लिया वे। चल चाह बनाउनी आ, जल्दी आ जी नाले। ओ जीजा। हाँ साला साहब। ओ तू किधर भज्जा फिरदा, मैं तेनू मिलना आ, ओ बह जा दो मिनट। ओ मैं किथे भज्जा फिरदा, आ सोडा तूफान मेरे पैर ही लगन दिंदा, इधरों आना आए नू पजा दिंदी आ, उधरों आना आए नू पजा दिंदी आ। साला साहब मैं थोड़ा की बिगाड़िया सीगा, इनू मेरे गल पा के आप तो तुझी सौखे हो गए, मेरिया ने भूतनिया भुला रखिया ने। सच्ची सच कहना साला साहब, पाप लगू सोनू मेरा, पाप ही पता कि लगूगा जोड़ा बिल्ली मरी तो लगता,
सत पीढ़ी ने उतरदा पाप ए ले वे ज्ञानी हजे तू ऐथी खड़ा है आ देख ला आही तू सकाऊ इथों बग बगाना जा भाग जा जन चंगा साला साहब पता सी मेनू तेरे लक्षणा दा केड़े खवाएगा तू बिस्कुट तुरजा तुरजा मिंट मारी ओनू ए जीजा भी ना टेक के नहीं बह सकता कदी इधर लग जांदा कदी इधर लग जांदा ले वीरे चाह पी एने तेरा जीजा बिस्कुट लेके आंदा पैणे जीजा जमी तकले वांगू सीधा करया पिया लाहौर फिर भैन की थी आखर नू तेरी भैन नाले कला तेरा जीजा ने सीधा कर रखे मैं सारा टब्बरे सीधा कर रखे मैं तो कली ने चिक्का कड़ा रखी ने सारे टब्बर दियाँ तू भी ना भैने पूरी रौनक ला के रख दियाँ लाहौर फिर तू ही समझदा मैनू है तू देख लै तेरा जीजा किवें भज्जे फिरदा गोली वांगू पता नहीं किथे रह गया हले तक नहीं आया ए किधरों आ रहे हैं वे मित्ते उरे आ गल सुन हाँ भाभी वे की गल होगी दलजीत ने तेरियां बड़ियां भाजड़ा पवा रखियां ने इधरों आना उधरों वग जाना उधरों आना उधरों वग जाना ना ना भाभी भाजड़ा की पवानियां ने उन्हें वो तो सेम आया होया मेरा साला उदी खातर नमकीन ते बिस्कुट लैन गया थी एक गल आ मित्ते तेनू तो नौकर बना रखिया दलजीत ने वे मरनी दिया माड़ी मोटी तो अणख रख घर वाला तू ओदा रोब रखे कर माड़ा मोटा वे तू तो जमी गुंजे ला रखे उन्हें ओ बस भाभी उन्हू कुछ कहनू मेरा जीए नहीं करता मैं जाना भाभी जे बिस्कुट ते नमकीन लेट हो गए ना वो बोलूगी फिर अज तो वह पूरा बदे बोलूगी ओदा भराया होया ना चल मैं जाना भाभी वे खड़ जा क्यों डरी जाना मैं तां दसना सी तेनू वी साडे गुली दा मंगना दलजीत दे भराता तां हले होया नहीं ना मंगना ना होना साडे गुली दा तां व्याह भी हो जाना जेड़ी बची खुची होगी ना मिठाई दे दूंगी थोनू भाभी जदों होना होया हो जूगा इहदे च ऐं रोक के दसण वाली कीड़ी गल आ मैनू जान दे भाभी नहीं हूँ दलजीत ने गुस्से हो जाना मैं काली चा देखी किन्ना डरदा दलजीत तो लै भैने चाह तो खत्म हो गई वो जीजा आए नहीं बिस्कुट लैके चल कोई ना वीरे मैं ना तेनों दुध गर्म कर दूंगी ये तो यह जी है उदो खा ली लै दलजीत ले आया बिस्कुट ले आए मेरे सिर च मारे इन्हों कितने खड़ गया सीगा दो मिनट के काम ना घंटा ला दिना जिलड़ जा कितों मेरे मत्थे मारिया मेरे भ्राने तो सारी चाह भी पी ली जसविंदर भाभी ने रोक लिया थी कहती मेरे भरा का मंगना लै जे ओदे भरा का मंगना फिर सानू की असी कड़ा शगन पा के आना ओदे मैनू सब पता जान के टिचरा कर दी है भी गुली दा मंगना हो गया सेमे दा होया नहीं बहुत तेज आहो मिसनी जी मैं की जानदी नहीं उनू चल छड पैणे जद आपां करांगे ना बहुत बड़ा करांगे इना मंग थोड़ी भी चार गुलाब जामना लिया के मंगना कर दो सेमे दा मंगना ना खड़ खड़ देखणगे कोई ना वीरे तू देखी चल तेरे ब्याह ते तां मैं शिप्रा गल दा अखाड़ा बुक कराऊंगी ऐवी थोड़ी कर देवांगे व्याह सुख नाल मेरा कला कला तां भरा गा क्यों वीरे सही कहा ना मैं सिपरा गोल दा नहीं भैने अमर रुजी दा लवावांगे ओ कट दिया खाड़ा दे बट सच्ची कहना वीरे पैसा तां ना आपां पानी वांगू बहाउणा चाहे सानू किला वेचना पै जावे वेच दांगे पर तेरे व्याह ते कसर नहीं मैं छड्डदी कोई इन्ना वांगू नहीं करदे आपां एक डब्बा मिठाई दे लिआंदा लो जी हो गया सगन दोने पैण भरा ना ब्याह करांगे एडे एडे गोले छटरे ने जिमें सेमा पटवारी लग्या होवे जीजा तैं कुछ कहा है ओ ना ना
मैं तो ऐ कहिंदा साला साहब भी वो बेबे नूं भी ले आउंदा। चल मिल जांदी। ना जीजा उहदा कित्थे टाइम आउण नूं। क्यों बेबे गां मंत्री दी पीए लगी आ जिहड़ा टाइम नहीं लगदा। ओ जीजा तैनूं पता तां हैगा बेबे ना बाबे नराले दे चौंकियां भरदी आ। मेरे ख्याल च पक्की सेवादार नहीं बन गई तां करके कहना। इनू की पता वीरे जे कदे किसे बाबे दे डेरे ते मत्था टेकया हो तां ही इनू पता हो वी डेरे रह के बाबे किन्नी सेवा लैंदे ने। बहुत औखी हुंदी है भगती करनी ए तां अपदी जबलियां मरी जांदा। चल तू बैठ वीरे मैं तल्ली रोटी दा प्रबंध करदी आ। तू जी उधर नूं चल मेरी गल सुन। मैं रोटी दा प्रबंध करदी आ तू बैठे ने। चल मेरी गल सुन उरा आ जा चुप करके ना होटल वग जा। मेरे भरा वास्ते शाही पनीर लेके आई। मूंगी दी दाल दूल ना नहीं मैं रोटी खवाउंदी हैगी उहनूं। इन्ने टाइम बाद सुख नाल मेरा भरा आया है दस। नाले हाँ आ किते चाह वाला काम ना कर दी उत्थी बैठ जाके किते। नहीं फिर तैनूं पता ही है मेरे सुभा दा। हाँ हाँ मैं लिआउणा। दलजीत मैं ऐ पुछदा सीगा शामी मुड़जूगा रहूगा। ना मेरी गल सुन तेनू की तकलीफ है मेरे भरा दी। ओदी भैन दा घर है चाहे अगला महीना रहे मेरे ना पेक्या तो आ जावे कोई ओदी तेरे ढिड पीड़ होण लग जांदी आ। मैं थोड़े रिश्तेदारां नूं कहा कदे कुछ मैनू ऐ दस दे ना उन्होंने तेरा माड़ा की करता। ओ दलजीत मैं तां वैसे ही पुछिया थी मेरे बुग्गे तू तां मांगरी पै जानी आ। मैं लिआउणा साला साहब वास्ते शाही पनीर। जा बग जा हुण इत्थे खड़ा मेरे बुत्थे वाल झाकी जांदा। सच्ची ये बंदा ना जमा बुग्गे आ जेदी जिंदगी च ना आउंदी ना मैं इहदा बंदा की। अच्छा शाही पनीर चलूगा अज फिर। मैं क्या सुनते हो जी उरे आयो। हाँ की कहनी है। मैं तो ऐ कहनी हाँ बापू ना कर लो गल फिर। ओ किड़ी गल करनी है। ओहो जमी पुलक्कड़ो तुसी ओही नत्तियां बारे करो गल। बापू नू कह दो नत्तियां दे दे जसविंदर ने बालियां बनाउणियां ने। ओ अच्छा नत्तियां वाली गल ऐ कर बापू बाहर बैठा चल हुणे करदे आ। हुणी आ जा चलो फिर आ जा फिर आपां बाजार भी जाना। बापू ओ बापू ओ खड़ा हो माड़ा जा तेरे नाल गल करनी है। की गल करनी है भाई तैं। बापू मैं ऐ कहिंदा सी अब मेरे साले गुल्ली दा मंगना ते जसविंदर वास्ते कांटे बनवाने सी। तैनू पता फसला जे लेट उत्तों हाथ विच भी पैसे नहीं। मैं कहिंदा सी तू आ सानू तेरियां नत्तियां दे दे असीं जसविंदर दे कांटे बनवा लैने नाले हुण कड़ा तेरे कोई कम आ बथेरियां पालियां तू नाले मेरे साले दा मंगना देखा जाऊ। ओ भाई अही कलियां रह गईयां मेरे लवे। मेरे बाप ने बड़े चाव नाल बना के दित्तियां सी मैनूं जे थोड़ा नहीं सरदा तो ले लो पर निकलियां नहीं। बापू जी बथेरियां पालियां थोने नत्तियां बथेरे चा पूरे कर ले ना हूं ना उमरे किनू पाके दिखानियां ने नत्तियां थोने वो साडे किसी काम आ जाणगियां। लियाओ फड़ाओ नत्तियां साडे काम आ जाणगियां। कोई गल नहीं बापू जी ला तो असीं आपे लवांगे लायो। ला तो लैने बापू लिया मैनू फड़ाओ ना नाले बापू तेनू नवा झुग्गा चादरा भी लिया दांगे। चलिए फिर जसविंदर मित्ते दा साला आया होया शाही पनीर लैन गया मित्ता। ओ कोई ना आ नत्तियां आ गईयां अपने कोल नाले तेरे कांटे आ जाणगे नाले बापू दा झुग्गा चादरा नाले शाही पनीर बना ली। पहला ऐ कर
ਸਨੈਰ ਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਕਾਂਟੇ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਕੀ ਪਤਾ ਗੁੱਲੀ ਦਾ ਮੰਗਣਾ ਅਤੇ ਵਿਆਹ ਬਾਪੂ ਦੀਆਂ ਨੱਤੀਆਂ ਵਿੱਚ ਕੀ ਬਣ ਜੇ। ਚੱਲ ਆ ਜਾ। ਉਹ ਭਾਈ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਆ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੇਰੀਆਂ ਦੋ ਰੋਟੀਆਂ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖ ਜਿਓ, ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਭੁੱਖਾ ਬੈਠਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਵੀ ਕਦੋਂ ਆਏ ਕਦੋਂ ਮੈਂ ਰੋਟੀ ਖਾਊਂਗਾ। ਬਾਪੂ ਜੀ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਰੋਟੀ ਬਣਾਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਆਪ ਬਾਹਰ ਖਾਵਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਐਂ ਕਰਿਓ, ਰਾਤ ਦੀਆਂ ਨਾ ਦੋ ਰੋਟੀਆਂ ਬਚੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹੀ ਖਾ ਲਿਓ। ਚਲੋ ਜੀ ਚੱਲੀਏ, ਬਾਪੂ ਖਾ ਲਈ ਚੰਗਾ। ਉਹ ਬਾਪੂ, ਉਹ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਖਾ ਲਈ ਰੋਟੀ ਤੇ ਨਾਲੇ ਘੁੱਟ ਚਾਹ ਵੀ ਬਣਾ ਲਈ, ਕਿਤੇ ਭੁੱਖਾ ਬੈਠਾ ਰਹੇ। ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਕੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਆ ਜਾਓ। ਕੋਈ ਆਉਣਾ ਰੱਬਾ, ਹੋਰ ਕੀ ਦਿਖਾਉਣਾ ਮੈਨੂੰ, ਜਿਹਨਾਂ ਲੇਖੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਾ ਦਿੱਤੀ, ਰੁਪਈਏ ਜੋੜ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਵੀ ਮੇਰੇ ਜਵਾਕਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਆਊ, ਉਹ ਇੰਨੇ ਮਤਵਲੇ ਨਿਕਲਣਗੇ। ਮੈਂ ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਿੱਦਣ ਦਾ ਗਏ ਤੇਰੀ ਸਾਲੇ ਹਾਰ ਨੇ ਫੱਟੇ ਚੱਕ ਰੱਖੇ ਨੇ। ਕਿਉਂ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਉਹਦੇ ਦਾ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਪੇਕੇ ਗਈ ਹੋਈ ਆ। ਬਸ ਜੀਜਾ, ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਚਾਬੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਆ ਉਹਦੇ। ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੁੰਡਾ ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਨਾਨਕੇ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਇਹ ਬੈਠੀ ਆ ਉੱਥੇ। ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਘਰੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਤੈਨੂੰ ਬੈਠੀ ਨੂੰ। ਅੱਗੋਂ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਜਵਾਬ ਦੇਤਾ, ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਕਹਿੰਦੀ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਹਿੱਸਾ ਦੇ ਦੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਹੁਣ? ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੀਜਾ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰੇ ਸਹੁਰਿਆਂ ਨੇ ਕਰਿਆ ਸਾਰਾ ਕੁਛ। ਜਿੱਦੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਮੇਰੇ ਸਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੀ ਕੁੜੀ ਦਾ ਤੂੰ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਨ ਭਰੇ ਹੋਏ ਨੇ ਸਾਰੇ। ਆਹੋ ਭਾਈ, ਭਰਤੇ ਹੋਣੇ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਹੀ ਕੁਛ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਲੋਕ ਨਾ ਬਸ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦਾ ਘਰ ਪੱਟਣ 'ਤੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਯਾਰ ਬੇਲੀ ਆ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਆ, ਰੋਟੀ ਖਾਂਦੇ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਰਦਾ, ਬਸ ਐਂ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਘਰ 'ਚ ਸੁੱਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਕਿਵੇਂ ਆ। ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀਜਾ, ਆ ਤੇਰਾ ਘਰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਪੱਟਿਆ। ਪੁੱਟਿਆ ਕੀ ਕਹਾਂ ਤੈਨੂੰ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪਣੇ ਜੜਾ ਜਦਾਤੀ ਫੇਰਦੇ ਨੇ। ਤੂੰ ਐਂ ਕਰ ਭਾਈ, ਤੂੰ ਸਹੁਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਵੀ ਮੇਰਾ ਟੱਬਰ ਕਿਉਂ ਖਰਾਬ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਤਾਂ ਜੀਜਾ ਗੱਲੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਸਿੱਧੇ ਮੂੰਹ, ਕਹਾਂ ਕਿਹਨੂੰ, ਜੇ ਫੋਨ ਕਰਦਾ ਮੁੰਡਾ ਕਦੇ ਕਦੇ ਹੀ ਫੋਨ ਚੱਕਦਾ। ਤੂੰ ਐਂ ਕਰ, ਪਿੰਡੋਂ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਲੈ ਅਤੇ ਸਹੁਰੇ ਵਗ ਜਾ, ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਲੱਗੂਗੀ ਉਹ। ਹਾਂ ਜੀਜਾ, ਆਹ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੂੰ ਚੱਲੇਗਾ ਨਾਲ ਮੇਰੇ? ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਕਰੂੰਗਾ ਭਾਈ, ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਸਾਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਜੇ ਅਗਲੇ ਨੇ ਮੂਹਰੇ ਤੋਂ ਕਹਿਤਾ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸੰਭਾਲ, ਫਿਰ ਕੀ ਕਹੂੰਗਾ ਮੈਂ। ਗੱਲ ਤਾਂ ਜੀਜਾ ਤੇਰੀ ਆਪ ਹੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਚੱਲ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਕਰਦਾ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਇਕੱਠੇ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਦੜ ਬੰਨੇ ਲੱਗੂ ਗੱਲ। ਆਹੋ ਦੇਖ ਲਾ, ਜੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਲੱਗੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਰੀ ਆ ਜਾਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ, ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਕੀ ਕਰੂੰਗਾ ਉੱਥੇ। ਉਰੇ ਵੀ ਕੀ ਕਰੇਗਾ ਤੂੰ, ਉਰੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚੱਜ ਨਾਲ ਰੋਟੀ ਮਿਲਦੀ, ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਦੇ ਦੇਣਗੇ। ਉਹ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਕਹਾਂ,
तेनू पता ही है सारा कुछ, तू आप सियाना पूरे तो तू होर औखा होगा, बाकी तेरी मर्जी आ, जिम्मे तेन ठीक लगता मैं कर ला। चल ठीक है जीजा, मैं देखना की बनता है। चल मैं मीते कनी देखना जाके, भैन भी मिल के जाऊंगा। हाँ भाई मारिया गेड़ा, वो गेड़ा बेचारी सुखी बैठी होनी। चल चंगा जी, आहो नाले चाह पानी पिए। चल चंगा भैने, हुण मैं चलदा। लै दस वीरे, दो दिन रुक जाना तू, नाले मसा तां आया, तू केड़ा मेरे कोले रोज रोज आना। दलजीत करे औखा मेरा, बेबे दा तेनू पता है, बाबे नराले दे पक्की ओ सेवा करदी आ, नाले फिर डंगर बच्चा भी सामना पैंदा, नाले मैं नौकरी दे फार्म भी भरे आ, की पता कितें बन जाए कम। आहो वो भी जरूरी है साला साहब, नाले परौना तां दो चार घंटे दी हुंदा, पहले दिन परौना, दूजे दिन धरौना, तीजे दिन दादे मंगाउणा। चल तू टाइम नाल जा, जे बस लांगी तां औखा हो जूगा। ना तुसी क्यों बोलदे हो एवें, ओ रहे ना रहे दी मर्जी है, तुसी कौन होने हो ए कहण वाले भी टाइम नाल जा, मैं थोड़े ते हैरान आ, ए तां ना इत्थी रहूगा जिन्ना टाइम इहदा दिल करूगा। नहीं भैणे मैं चलदा हुण, तुसी मारे हुण चक्कर दोवें। हाँ हाँ आवांगे वीरे, जरूर आवांगे, नाले ना घर जाके बेबे नाल गल करा दी, मैं तां तैनूं ऐं कहिंदी सी वी अज रह जांदा, दस तू तां ऐवें बार बार कही जाना मैं जाना जाना। दलजीत जदों आलदा सरदा ही नहीं घरें, तू क्यों धक्का करी जानी आ, तू ओहदी बस लंघा देंगी। चल ठीक है साला साहब, असीं आ जांगे। चल चंगा जीजा, सत श्री अकाल। सत श्री अकाल। ठीक है वीरे, ना की बीमारी पई है तेनू है, क्यों धक्के नाल भजाया मेरे भरा नू, थोड़े रिश्तेदारां नू आउंदे आही कुछ करूं मैं भी, देखी चल चाह पानी भी नहीं पुछदी। ले दस उन्हें आपे कह दिया मेरा घरे नहीं सरदा। अच्छा वो तो दो बार कहूगा सौ बार कहूगा, है तैं कादे वास्ते कहा उनू, जिन्नी मैं ढिल वरती जानी हाँ उन्ना ही सिर चढ़ता जाना तू मेरे, गल सुन लै अज तो बाद मैनू ना बुलाई, परा मर। ले दस यार दलजीत, हुण मैं तेनू की कहता। तेनू कहता ना मैनू ना बुलाई। ओए यार बड़े कसूते फसे, इहदी समझ ही नहीं आई हैगी, कदों राजी हो जांदी आ कदों गुस्से हो जांदी आ। ओ मेरे बुग्गे, ओ मेरी गल तां सुन। ओ चला जा जसविंदरे, आ चलिए फिर लेट हो जाने। हाँ जी हाँ आ गई जी, मैं देखियो ठीक लगदी आ मैं। बहुत वधिया, नाले बापू वालियां नत्तियां चक लियां ना। हाँ हाँ मैं चक लियां पा लियां जेब च। चलो छेती चलो। कोई नहीं आउंदे इन्हां दे किसी रिश्तेदार नूं, मैं भी यहीं भजाऊंगी जिवें इन्हां ने मेरा भरा भजाया सी, पुछू इन्हां नूं चाह पानी। मीते हुण इह कित्थों आ गया। हाँ जी मामा जी। भाई मीता कित्थे है? ओह तां मामा जी घर नहीं हैगे, कम सी कोई। मैं तां भाई उरे आया सी नेड़े पिंड च, मैं कहा चल जांदा जांदा दलीपो भैण दा पता लै जां। दिसदी नहीं दलीपो भैण किते गई है? बेबे तां मस्या ते गई हुई है मामा जी, ते इह खेत गए ने। जे तुसी कोई स्नेहा लाना ता मैनू दस दो, मैं आपे ला दूंगी स्नेहा थोड़ा उन्हां नू। बस कुड़े बहू स्नेहा ता की लाना है ना, आए दस मैनू थोड़े आए गए रिश्तेदार नू चाह पानी पुछण दा रवाज नहीं? रवाज ता हैगा मामा जी, पर की करिए साडा ता कोई रिश्तेदार ही नहीं चज्जदा हैगा, जिहड़े हैगे सीगे ओह भी साडे ते लगदे ने, इसलिए असीं सोचिया ਵੀ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਪਾਉਣ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ, ਸੁਣਾਉਣੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹੀ ਗੱਲਾਂ ਨੇਗੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਸੁਣ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਆਹ ਗੱਲ ਆ ਮਾਮਾ ਜੀ। ਗੱਲ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਜਮਾਂ ਸਹੀ ਹੈ ਬਹੂ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਵੀ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ,
जिहड़े हैगे ने दो चार वो जड़ां च दातियां फेरदे ने। मैं तां आया थी भी चल दो घड़ियां भैण नाल दुख सुख कर लूँगा, तैं कुछ होरे बोल के सुनाता। लै मामा जी, भला मैं दसो तुहानू की सुनाता, सच्चिया गल्लां दी तां हरेक नूं मिर्चां ही लगदियां ने गियां, नाले तां हथ नूं हथ आ मामा जी, जिवें तुसीं किसे नाल करोंगे उवें अगला कर लूगा, इहदे च सुण नूं सुनाउण वाली किहड़ी गल है। आहो कुड़े बहू, थोनू आउंदियां ने गल्लां, आप तां तुसीं मौजां करदे हो, उधर मेरी भैण ते जीजा रो रो पागल हो रहे ने, वो बैठे रो रहे ने थोड़ी जान नूं, ना रोटी ना कपड़ा, बैठे रोई जांदे ने दोने जी। एक गल याद रखियो मेरी, जिहड़ा किसे लई टोआ पटदा है ना, वह आप ही डिगदा है उस टोए च। मामा जी तुसीं ना मेरा मूँह ना खड़वाओ, फिर कहोगे मित्ते दी बहू ने आ कहता, मित्ते दी बहू ने वो कहता, तुसीं ना जाके आपदा घर संभालो, सारा पता मैनू भी उत्थे की चलता की नहीं चलता। दूजा नूं माड़ा कहन लग्या ना, बंदे नूं पहला आपदी पीढ़ी थले सोटा मार लेना चाहिंदा, बंदा फिर बोलदा चंगा लगदा ना। जे तुसीं इन्ने ओ चंगे हुंदे, मामी लड़के कातों जांदी पेके, दस्सिओ मैनू। हाँ वह लड़के पेके जरूर बैठी है, पर थोड़े वांगू सांझा चुल्हा अड्डो अड्ड नहीं करिया उहने, कोई माड़ी मोटी शर्म करो, घर च दो दो मुंडे होण, दो दो नूहां होण, ते मां प्यो गुरद्वारों रोटियां खाण, तुसी शर्म नाल मर क्यों नहीं जांदे, लख दी लाणत है थोड़े ते। मामा जी बंदे दी इज्जत ना अपदे हथ हुंदी है, आ जोड़े थोड़े अगे हथ, साढ़े तां तुसी जमा ना आया करो, किधरे नहीं साडा थोड़े बिना गड्डा खड़िया इत्थे आके, वैसे भी तां तुसी इत्थे गल्लां ही सुणाउणियां ने, लग जांदे ने इत्थे तीवियां वांगू मेहने मारन, ना फुकनी असी इहो जी रिश्तेदारी। जिन्ना तक मेरी भैण ते जीजा ने इस घर च, मैनू कोई रोक नहीं सकदा आउण तों, तूं तां हुण आई है, पहलां इह घर मेरी भैण ते जीजे दा है। ठीक है मामा जी, फिर तुसीं ना अपने भैण ते जीजे नूं मिलन आया करो, सानू नहीं, साडा तां इत्थे कोई कुछ नहीं लगदा हैगा। चंगा सत श्री अकाल, साडे घरे आउण दी कोई लोड़ नहीं। उम्मीद भाई मैनू आही थी थोड़े तों, चक के मूँह आ जांदे ने, कदे मामा आ गया, कदे मासड़ आ गया, कदे भूआ जू चाके झोला, इन्हां ने तपा रखिया मैनू तां, आपदे आप नूं तां सवारन दा टाइम ही नहीं मिलदा, इन्हां नूं पुजी चल। आ किधरों आउंदी है चक्की झोला जा, देख तां सही किवें चंबली फिरदी आ, रोज ही खसम नाल मोटरसाइकिल ते चढ़ी रहिंदी है, दूए दिन कदे कुछ ले आऊगी कदे कुछ। कई लोग तो ना बस साडियां रिश्तां ही करी जांदे ने, जे असीं सूट लियाईए सूट लैण भग जांदे ने, जे कुछ खाण नूं मंगाईए तां ओह लियाउंदे ने, रिश्तां करन जोगे ही ने। आ देख लो जी हुण जान जान के छेड़दी आ, जे मैं कुछ कहता तुसी कह दोगे बोलदी आ, आ फड़ियो माड़ा जे बैग, इन तो मैं कर दी आ सीधी। ओए खड़ जा, ओए तो आप पागल हैगी आ, आपा थोड़ी पागल आ, ओ नाले अपने लेवल दे बंदे थोड़ी आ, इन्हां नाल क्यों मत्था मारना। जेठ जी की कहा, थोड़ा भी ना लैवल कोई बाला उच्चा नहीं, सब जानदी आ मैं, रिश्ता तां तुसी करदे हो साडियां ते गल्लां करदे ने लैवल दियां, रिश्ता तू कर दियां साडियां असी नहीं, जेड़ा कुछ देखूगी ओही खसम ना लैण वग जांदी आ। नहीं असी ना आपदे पैसों दे लियाउणे आ, थोड़े पैसों दा नहीं लियाउंदे कुछ, नाले थोनू साडा की साड़ा दोहा जिहना नूं मचदे हो तुसी सानू देख देख के वी इन्ने अशा किवें करदे ने। नहीं तू जा परा, सानू कहदा साड़ा, साडे नाल थोड़ी की बराबरी आ, असी तो एक किला होर ले लिया, थोड़ी वह भी बिकन वाली है जिहड़ी हैगी आ, नहीं जमीना वेच के कीतियां ऐशां नूं ऐश करना नहीं कहिंदे, फुकरपणा कहिंदे ने, जिहड़ा तू करदी आ फुकरी ना होवे किसे थां दी। ओ चल छड्ड यार, इह तां बेवकूफ आ, तूं तां सियाणी है, चल अंदर। हाँ हाँ
ਲੈ ਜਾਓ ਜੇਠ ਜੀ ਇਹਨੂੰ ਅੰਦਰ ਲੈ ਜਾਓ ਮੇਮ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਨਾ ਆਈ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਵੀ ਇਹਦੇ ਸਿਰ 'ਚ ਇੱਟ ਮਾਰਾਂ ਚੱਕ ਕੇ ਨਾਲੇ ਬੇਵਕੂਫਾਂ ਦਾ ਕੀ ਪਤਾ ਕਦੋਂ ਦਿਮਾਗ ਘੁੰਮ ਜੇ ਮਾਰ ਕੇ ਦਿਖਾਈ ਇੱਟ ਏਡੀ ਤੂੰ ਆਈ ਆ ਇੱਟ ਮਾਰਨ ਵਾਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਥੱਪੜਾ ਨਾ ਮੂੰਹ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕਰ ਦੂੰ ਉਹੀ ਨਾ ਜਾਣੀ ਮੈਨੂੰ ਬਰਗਰ ਪੀਜ਼ੇ ਖਾਣ ਵਾਲੀ ਅੱਛਾ ਆ ਜਾ ਫਿਰ ਤੂੰ ਦੇਖ ਲਾ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਲੱਗ ਜੂ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਵੀ ਕੌਣ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਲਾਉਂਦਾ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਉਹ ਭਾਈ ਉਹ ਜਾ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰ ਲੈ ਤੂੰ ਤਕੜੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਮਾੜੇ ਚੱਲ ਜਸਵਿੰਦਰੇ ਤੂੰ ਅੰਦਰ ਚੱਲ ਉਹ ਨਾਲੇ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਵੱਡੇ ਆ ਭਾਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਬੋਲਿਆ ਕਰ ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਅਕਲ ਸਿਖਾਈ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਅਕਲ ਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਬਾਬੇ ਨਰਾਲੇ ਤੋਂ ਵਿਹਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਅਕਲ ਦਊਗੀ ਉਹ ਜੇਠ ਜੀ ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਟਾ ਲਓ ਇਹਨੂੰ ਨਾਲੇ ਜੇ ਮੈਂ ਬੋਲਣ ਲੱਗ ਗਈ ਨਾ ਤਾਂ ਅੱਗਾ ਪਿੱਛਾ ਫਰੋਲਣਾ ਸਾਰਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਚੀਕਾਂ ਨਾ ਮਾਰਿਓ ਵੀ ਮਿੱਤੇ ਦੀ ਬਹੂ ਨੇ ਆ ਕਹਿਤਾ ਚੁੱਪੀ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਅੱਜ ਕਹਿ ਹੀ ਦੇ ਸਾਡੀ ਕਿਹੜਾ ਜਵਾਨ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਤੇਰੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਪੇਕੇ ਬਾਰੇ ਬਥੇਰਾ ਕੁਛ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਬੋਲ ਕੀ ਬੋਲਦੀਆਂ ਤੂੰ ਉਹ ਚੱਲ ਛੱਡ ਪਰਾਂ ਯਾਰ ਕਿਉਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤਮਾਸ਼ਾ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਹੋ ਓਏ ਹੁਣੇ ਇੱਥੇ ਸਾਰਾ ਆਂਢ ਗੁਆਂਢ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਲੜੀ ਜਾਣਾ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਤਮਾਸ਼ਾ ਦੇਖੀ ਜਾਣਾ ਉਹ ਚੱਲ ਭਾਈ ਤੂੰ ਵੀ ਜਾ ਅੰਦਰ ਮਾੜੀ ਮਾੜੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਚੀਕਾਂ ਨਾ ਮਾਰਿਆ ਕਰ ਚੱਲ ਜਸਵਿੰਦਰੇ ਨਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਕਾਂਠੇ ਬਣਵਾ ਕੇ ਲਿਆਈਆਂ ਨਾ 90,000 ਦੇ ਪਾ ਕੇ ਦਿਖਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੀਏ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਲੱਗਦੇ ਆ 90,000 ਲਾਇਆ ਹਾਂ ਸੱਚ ਜਿਹੜੇ 90,000 ਦੇ ਕਾਂਟੇ ਲਿਆਤੇ ਆ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣੀ ਪਾ ਕੇ ਦਿਖਾਉਣੀ ਆ ਆ ਜਾਓ ਫਿਰ ਚੱਲ ਫਿਰ 90,000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਕਾਂਟੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਲਾਤਾ 90,000 ਰੁਪਇਆ ਇਹ ਤਾਂ ਜੂਨੀ ਮਾਰ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਜਾਣਦੇ ਮਿੱਤੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਵੀ ਨਾ 1,25,000 ਦੇ ਲੈ ਕੇ ਆਊਂਗੀ